अरे भाई भाई, आज इन गाड़ियों में चोरी का माल जा रहा है और हमें इन गाड़ियों को पकड़ने का ऑर्डर दिया गया है। लेकिन दोस्तों, इस गाड़ी में मुझे कुछ शक लग रहा है। शायद इसमें ही वह चोरी का माल होने वाला है। लेकिन उससे पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है, मैं उसे पास कर दूंगी। लेकिन उसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और यह देखो, इसी गाड़ी में था चोरी का माल। अब इसे पीट पीट कर इसका कचुम्बर बना देते हैं।